Subscribe YouTube channel Nawaja Ansari. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त नवाजा अंसारी और आज मैं आपको कौवा दिखाता हूँ जिसकी मौत करंट लगने से हुई है। तो चलो वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है और सब्सक्राइब लाजमी करना है नवाजा अंसारी चैनल को। क्यों बच्ची होती है क्यों ये तो सभी बच्चे होते हैं तेन को दातरी फाड़ आ फाड़ दातरी वेख ले मंगे लेना सारे का पैर सारे मार के चले गए हाँ साह नहीं लेंदा पे हाँ लगदा मर गया अब मर गया बत्ती छड़ दी हो जो बंदा मर गया चला तकी छड़ा जब होता पैर छड़े हां है ना भला पैर सारे ने यार छड़ दी शायद बत्ती दे पैर सारे ने पैर ये है कोड़ा और टीप फोन लिखी है ये है मैं किथे आग जगह इतने सड़ी डाली थी सड़ी थी ऐसे चबरी हाँ ये पता है कि छड़ दी तेरा कुत्ता सब तारी है चल हम छपे सारा कुछ है पैर छपे में किनारा ला ना मजे घरों में खेल कर लो आगे तरफ पड़ेंगे हो गया ना अपना कुत्ता पहले वो आंडे ही पुजी हाँ ठीक है मरे खाना ही नहीं पता खाना कुत्ते ने नहीं खाना यार अलग का पैर देख कार तू बाहर पता को आया थे उन्होंने खाना देगा कुत्ते में कहाँ पाया है कहाँ पाया लग गया ओ यार खा रहा कुत्ते खाना नहीं खाते नहीं खाना यार उसके लिए खा सकता